ये जी हमारी आल्टो K10 4 डोर सेंटर लॉक लगेगी इसके अंदर। ये हमने ये RD की है, इसके अंदर पूरी किट है 4 डोर की ये वाली। तो इसके अंदर इंस्टॉल करेंगे हम, साथ के साथ कनेक्शन और वायरिंग वगैरह सारा डायग्राम आपको दिया जाएगा। सबसे पहले हम गत्ते को ओपन करेंगे, चारों गत्ते जो खिड़कियों के हम खोल लेते हैं, क्योंकि इनके अंदर गन वगैरह लगाएंगे तो वायरिंग भी करनी पड़ेगी, तो इनको खोलना ज़रूरी है पहले। अच्छा घूम करके मेरे से ले लो, मेरा ये ले लो। ये हमारी सेंटर लॉक की मेन वायरिंग है, जो हमारे बैटरी से जुड़कर अंदर आएगी ये गाड़ी के अंदर। ये हमारे आज़ाद उस्ताद जी हैं, जो कनेक्शन के बारे में बताते रहेंगे आपको और कनेक्शन करते रहेंगे। ध्यान से देखना दोस्तों। यहाँ से इस वायरिंग को हम बोनेट से निकालेंगे, तो यहाँ से निकाल कर बोनेट के अंदर आ जाएगी ये वायरिंग। ये देखो, हम इसको सीधा बैटरी पर कनेक्शन करेंगे। यहाँ पे पॉजिटिव, ये नेगेटिव और पॉजिटिव पे, और जो हमारा सायरन का तार रहेगा वहाँ यहीं पे आएगा, सायरन यहीं पे लगेगा हमारा। ये बोनेट के अंदर हमने लगा दिया, ये प्लस के अंदर लगा दिया, और जो ये माइनस का तार था यहाँ पे अर्थिंग दे दिया है, और जो सायरन था यहाँ पे लगा दिया है, और जो अंदर की वायरिंग है वो करते हैं अब। ये गाड़ी की वायरिंग है, जहाँ पर ऑल कनेक्शन आपको ऑलरेडी मिल जाएंगे। यहाँ से हम कनेक्शन को ढूंढेंगे कि इंडिकेटर का और ये जो भी वायरिंग हमें ज़रूरत है यहाँ से लेंगे। ये हमारी इंडिकेटर की वायर है, जो सॉकेट के अंदर दी हुई है, धारी है इसमें येलो पे सफ़ेद धारी है। और दूसरा इंडिकेटर है, यही सेम तार मिलेगा। और जो गाड़ी के अंदर वायरिंग में लगा रहे हैं हम, एक तो नीली वायर है और एक है ये हरी वाली हल्की वाली तार है, ये इंडिकेटर की होगी हमारी। फिर अगली कौन सी आती है उस्ताद? फुल स्विच की। ये फुल स्विच कौन कौन से लगाए हैं? ये होगी वाइट पे ब्लू धारी फुल स्विच की। ये फुल स्विच की वायर होगी हमारी, वाइट पे ब्लू धारी है ये देखो। और जो हमारे यूनिट के अंदर सॉकेट है ये होगी संतरी पे सफ़ेद धारी, ऑरेंज पे सफ़ेद धारी। और ये प्योर ऑरेंज तार होगी ये डोर स्विच की। ये हमारी प्योर ऑरेंज है बिल्कुल। देखो ये डोर स्विच की वायर है, जो गाड़ी के अंदर डोर स्विच की वायर दी हुई है काली पे पीली धारी है ये इसके अंदर लगाते हैं हम। और जो ये सॉकेट है न्यू RD की सॉकेट है, जो ओल्ड आती है हमारी उसके अंदर डबल सॉकेट होती है, डबल कपलर होते हैं, लेकिन न्यू में होती है एक ही कपलर बड़े वाला। अब ये कौन सी है? बैक गियर। ये बैक गियर की चेक कर रहे हैं हम। बैक गियर की वायरें ढूंढी नहीं पड़ रही है हमें, तो रहे हैं। ये बैक गियर की है, देखो बैक गियर निकालता हूँ मैं, ये निकाल दिया और ये बैक गियर लगाया, ठीक है। पिंक तार है, ये पिंक वायर है जो बैक गियर की है। ये जो हम क्लिप लगा रहे हैं इसकी इसीलिए लगा रहे हैं को कोई वायरिंग कटिंग फटिंग नहीं होती, ठीक है। कनेक्शन करने में बहुत ही नॉर्मल तरीके से कनेक्शन हो जाते हैं, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता इसके अंदर। ये हमारे सभी कनेक्शन हो चुके हैं इस सॉकेट के। और अब हम मोटर्स इंस्टॉल करेंगे, खिड़कियों के अंदर मोटर्स लगाएंगे।
हमारी सेंटर लॉक ओके है अब फिलहाल। और ये हमारा फिलिप का रिमोट है, ये लॉक वाला, ये अनलॉक वाला, देखो इंडिकेटर आ रहे हैं। और ये इसके अंदर गन है, ये लॉक कर दी, लॉक हो गई हमारी खिड़की, ये देखिए नहीं खुल रही। और ये अनलॉक किया और ये खुल गई। ठीक है सर, ये पूरी तरह इंस्टॉल हो गया। तो हम इसको फिलिप के अंदर इंस्टॉल करते हैं। ये हमारी चाबी है मैनुअल की, ये चाबी और ये रिमोट, ये फिलिप के अंदर हम कन्वर्ट करेंगे। अब आगे का प्रोसेस हमको दिखाते रहेंगे आपको।